Welcome in B part of lecture 8. In today's lecture, we will solve a question which is asked in 2019, and here we will find d lambda eigenvalues and resolvent kernel for a question. Consider the equation gs is equal to f of s plus lambda 0 to 1 s square plus t square gt dt. You have to find d lambda, eigenvalues and resolvent kernel. Out of these three conditions, first and second was asked in Kushrita University exam December 19. ठीक है, तो ये हम extra कर रहे हैं क्योंकि हमारे remaining question जो हमने किए important है कि unique solution के लिए resolvent kernel आपका क्या बनेगा when f of s is not equal to 0. तो it is inhomogeneous freedom integral equation of second kind. As kernel is your separable, kst is equal to s square plus t square. So we will use algebraic method, and as we done in our previous question, steps are the same. Just I'm solving the question here. First of all, you will write your equation in this form, splitting s square g of t dt plus this lambda outside 0 to 1 integration t square gt dt. Now taking integration is with respect to t, so you can take s square outside. So your equation is equal to gs is equal to this f of s plus lambda s square 0 to 1 gt dt plus here is t square, so you can't take it outside, 0 to 1 t square gt dt. Now I will put this value is equal to a constant c1 and this value is equal to constant c2, because when you integrate with respect to t, when you put the limit, this will be a value. Okay, so we are taking this is c1 and this integral as c2. So I wrote it equation number 2, and c1 value is equal to 3a and c2 is equal to 3b. Now here in equation number 2, you will replace your s by t. So it gives you gt is equal to f of t plus lambda t square c1 plus lambda c2. Okay, now use this gt in equation number 3a and this gt in 3b. This is my equation number 3b. So here you will put f of t. I have already solved this. And c1, when you put your value of f gt here, so c1 here equal 0 to 1, it's ft plus lambda, this gives t square c1 plus lambda c2 dt. Now integrate this, so this is not given in the form of t, just it is given that this is function of t. So you will write 0 to 1 f of t dt, this term as it is, plus lambda outside, c1 is also outside, here is t square, and integration kahan se kahan hai? 0 to 1 d of t, and here lambda c2 both are common, so here is only integration dt 0 to 1. Now integrate this one, and I am putting this expression is equal to, jaise humne derivation kiya tha 7th lecture mein, so this is nothing but f1, okay, so I am writing this is f1 as our objective is to find a system of equation AC is equal to F. जैसे last derivations में किया था, ठीक है? तो here C1 equal to, in place of this integral, this is F1, lambda C1. Now T square integration, T cube by 3, limit put करेंगे तो 1 by 3, plus lambda C2 and integration करेंगे तो t limit is 1 minus 0, तो this gives 1. So here this lambda c1 1 by 3 you will take on the left hand side. So this expression is equal to 1 minus lambda by 3 bracket c1, and this term is also on the left hand side, lambda c2 is equal to ये term आपकी यहाँ balance. So I wrote this is equation number, ये जो F1 है इसको मैंने FA कहा, and this is my 6A. Now 0 to 1 t square. Now put the value of GT here. This value.
फ्रॉम इक्वेशन फोर, ये जी टी यहाँ पुट कर दीजिए, तो इट गिव्स 0 to 1 टी स्क्वायर एफ टी प्लस लैम्डा टी फोर सी वन प्लस लैम्डा सी टू टी टू टी की पावर टू एंड इंटीग्रेशन. तो ऑन पुटिंग, देखो मैंने एक्सप्रेशन कर भी दिया ये टी स्क्वायर, ये जी टी की वैल्यू पुट की, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई किया, हेयर यू ऑब्टेन टी स्क्वायर एफ ऑफ टी डी टी, दिस इज माई एफ टू एंड लैम्डा सी वन आउटसाइड टी फोर का इंटीग्रेशन प्लस लैम्डा सी टू टी स्क्वायर डी टी. इन प्लेस ऑफ दिस वन आई एम यूजिंग एफ टू, सो दिस इज आई रोट हेयर इक्वेशन फिफ्थ बी पार्ट. ठीक है, एंड दिस लेफ्ट हैंड साइड इज सी टू इज इक्वल टू, हेयर यू विल ऑब्टेन एफ टू, दिस इज सी वन लैम्डा टी फाइव बाई फाइव तो वन बाई फाइव एंड टी क्यू बाय थ्री लिमिट पुट करेंगे तो वन बाय थ्री. नाउ टेकिंग दिस ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, तो सी वन लैम्डा बाय फाइव तो इट इज माइनस लैम्डा बाय फाइव प्लस दिस इज सी टू एंड इट इज ऑल्सो सी टू, तो टेक दिस ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, टेक सी टू आउटसाइड, तो वन माइनस लैम्डा बाय थ्री सी टू इज इक्वल टू एफ टू. ठीक है, तो दीज आर द टू इक्वेशंस इन विच सी वन एंड सी टू आर अननोन. सिक्स्थ ऑफ बी, देखिए जब आप क्वेश्चंस करेंगे तो एफ वन एंड एफ टू यू कैन ऑब्टेन बाय पुटिंग द वैल्यूज हियर इन द इंटीग्रेशन. ठीक है, एंड डी लैम्डा वैल्यूज आर आस्क्ड हियर एंड रिजोल्वेंट कर्नल फॉर द यूनिक सॉल्यूशन. तो देयर आर द कंडीशन ऑन दिस एफ ऑफ टी, तो वो कंडीशंस वाले पार्ट जो है वो हमारा इसका सेकेंड पार्ट इक्वेशन का बनता है कि अगर आपका नॉन इनहोमोजीनियस सिस्टम है तो इसकी आइगन वैल्यूज़ के कॉरस्पॉन्डिंग सॉल्यूशंस क्या बनेंगे. ठीक है, तो अभी अभी हम कर रहे हैं डी लैम्डा आइगन वैल्यूज एंड रिजोल्वेंट कर्नल. तो इसको निकालने के लिए सिस्टम ऑफ इक्वेशन चाहिए, तो ए सी इज इक्वल टू एफ एज प्रीवियस पेज पे हमने किया सिक्स्थ ऑफ ए एंड दिस इज सिक्स्थ बी, इन दोनों को कंबाइन कर दीजिए तो योर सिस्टम ऑफ एलजेब्रिक इक्वेशंस फॉर गिवन क्वेश्चन क्या बनेगी. देखिए सिक्स्थ ए के कोफिशिएंट देखो, सी वन का क्या है वन माइनस लैम्डा बाई थ्री, सी टू का कोफिशिएंट क्या है माइनस लैम्डा, तो दिस इज सी वन के साथ मल्टीप्लाई एंड माइनस लैम्डा सी टू इज इक्वल टू एफ वन. तो आई रोट दिस इन द मैट्रिक्स फॉर्म. अब ये देखो यहाँ पे जो यहाँ सी वन भी आना चाहिए, दिस इज सी वन है ना, ये टर्म आप लेफ्ट में लेके गए, तो माइनस लैम्डा बाय फाइव सी वन, तो सी वन मैंने बाहर ले दिया, तो माइनस लैम्डा बाय फाइव वन माइनस लैम्डा बाय थ्री इज इक्वल टू एफ टू. तो दिस इज माई सिस्टम ऑफ इक्वेशंस. अब अगर एफ वन एफ टू बहुत वैल्यू जीरो आते हैं तो ये होमोजीनियस केस ऑफ सिस्टम इक्वेशंस बनता है, तो ये एफ वन एफ टू की वैल्यूज डिपेंड करते हैं दिस एफ टी पे. ठीक है, तो आज हम सिर्फ आंसर देंगे यूनिक सॉल्यूशन के कॉरस्पॉन्डिंग, कि यूनिक सॉल्यूशन अगर हमें इन होमोजीनियस का चाहिए तो उसके लिए हमारा रिजोल्वेंट कर्नल क्या होगा और डी लैम्डा की वैल्यू क्या आनी है. डी लैम्डा तो बहुत केस में आ जाएगा, डी लैम्डा नॉट इक्वल टू जीरो अगर बनता है देन यू कैन फाइंड द रिजोल्वेंट कर्नल. चलिए अभी पहला क्वेश्चन देखो एग्जाम में क्या पूछा गया. फर्स्ट पूछा गया है कि व्हाट इज़ डी लैम्डा, तो यहाँ तक तो सभी आंसर्स के लिए करना पड़ेगा आपको, एवरी क्वेश्चन के लिए आपको सिक्स इक्वेशन तक पहुँचना है. नाउ टू फाइंड द डी लैम्डा, तो ये आपका ए है, ये सी है और ये राइट हैंड साइड आपकी एफ है. डी लैम्डा इज नथिंग बट डिटर्मिनेंट ऑफ द कोफिशिएंट मैट्रिक्स ऑफ दिस सिस्टम ऑफ इक्वेशन. सो आई रोट हेयर ए सी इज इक्वल टू एफ एंड डी लैम्डा इज इक्वल टू डिटर्मिनेंट ऑफ दिस कोफिशिएंट मैट्रिक्स. सो डी लैम्डा इज इक्वल टू, तो डिटर्मिनेंट इसका क्या बनेगा, वन माइनस लैम्डा बाय थ्री माइनस लैम्डा बाय फाइव वन माइनस लैम्डा बाय थ्री. नाउ यू कैन एक्सपेंड दिस डिटर्मिनेंट एंड यू विल ऑब्टेन डिग्री पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री, एटमोस्ट टू होता है बट यहाँ पे टू डिग्री का ही मिल जाएगा आपको. दिस इंटू दिस वन माइनस लैम्डा बाय थ्री का स्क्वायर माइनस दिस माइनस दिस माइनस प्लस एंड द माइनस लैम्डा स्क्वायर बाय फाइव. क्योंकि देखो लैम्डा अगर आप इसमें जीरो भी ले लेंगे ना तब भी आपका इसका डिटरमिनेंट क्या बनेगा,
नॉट इक्वल टू जीरो बनेगा अगर लैम्डा की वैल्यू जीरो भी ले ली जाए तो भी, ठीक है। तो इसलिए हम इसमें एटमोस्ट 2 डिग्री बोलते होते हैं। चलिए एक्सपेंड करो इसको, 1 + λ² / 9 -2ab, तो 2 × λ/3 -λ² / 5। नाउ टेक द एलसीएम, 9 × 5 = 45 एलसीएम आ जाएगा, तो हेयर यू विल ऑब्टेन 45, हेयर यू विल ऑब्टेन 5λ² एंड माइनस हेयर इज 3, तो 15 से मल्टीप्लाई 30λ एंड माइनस 9λ², दिस गिव्स यू -4λ² 45 as it is -30λ/45। तो इट्स द फर्स्ट रिक्वायर्ड जो आपको फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, फाइंड द वैल्यू ऑफ डी लैम्डा, ओके। एंड सेकंड क्वेश्चन, फाइंड द आइगन वैल्यूज। आइगन वैल्यूज आर द रूट्स ऑफ कोफिशिएंट मैट्रिक्स ऑफ दिस सिस्टम ऑफ इक्वेशंस में डी लैम्डा। डिटरमिनेंट जो मैट्रिक्स बन, जो कोफिशिएंट मैट्रिक्स है उसका डिटरमिनेंट इक्वल टू जीरो जब आप करते हैं तो यू विल ऑब्टेन द करेक्टरिस्टिक इक्वेशंस। तो ये जो रूट्स आएंगे इसके, दे आर द आइगन वैल्यू एंड कॉरेस्पॉन्डिंग टू दिस सॉल्यूशन मे एग्जिस्ट और मे नॉट एग्जिस्ट डिपेंडिंग अपॉन द राइट हैंड साइड, या फिर आइगन वैल्यू के कॉरेस्पॉन्डिंग आइगन फंक्शंस आएंगे, उन फंक्शन की ऑर्थोगोनैलिटी कंडीशंस पे डिपेंड करते हैं। चलिए फिलहाल टू फाइंड द आइगन वैल्यू आई विल पुट डी लैम्डा इक्वल टू जीरो। तो व्हाट इज माय डी लैम्डा? डी लैम्डा इज दिस एक्सप्रेशन, सो आई रोट इट हियर। 40 से मल्टीप्लाई जीरो हो जाएगा, तो आई एम टेकिंग माइनस साइन आल्सो, तो दिस गिव +35 माइनस के 45 इक्वल टू जीरो। देन लैम्डा इज इक्वल टू -b + √b² -4ac / 2 × a, a इज 4। नाउ आई एम टेकिंग 4 आउटसाइड फ्रॉम दिस एक्सप्रेशन, सो डिस्क्रिमिनेंट से, तो दिस इज -30 +, इफ आई एम टेकिंग 2 का स्केयर आउटसाइड तो दिस गिव्स 15 का स्केयर, माइनस माइनस प्लस दिस 4 आउटसाइड, 4 × 45 180, 2 × 4, नाउ 2 को कैंसिल, तो -15 +, अंडर रूट ऑफ 15 जै 25 +180 / 4। सो सिंप्लीफाई दिस, द प्रोडक्ट गिव्स 405 मेकिंग द फैक्टर 81 × 5, 99 × 81, तो आई एम टेकिंग दिस 9 आउटसाइड, सो दिस गिव्स -15 +, 905/4। तो कॉरस्पॉन्डिंग टू प्लस साइन इज 1 आइगन वैल्यू एंड कॉरस्पॉन्डिंग टू माइनस साइन इज माई सेकेंड आइगन वैल्यू, तो दीज आर द आइगन वैल्यूज, ठीक है। तो दिसंबर 19 में यहीं तक पूछा गया था, ठीक है, क्योंकि अब दिसंबर 19 में क्वेश्चन आ सकता है, तो हो सकता है इसका रिजॉल्वमेंट कर्नल भी पूछ लें आपसे, ठीक है ना। तो इसके लिए फर्दर फिर नेक्स्ट पार्ट कर रहे हैं, जैसे हमने प्रीवियस लेक्चर में किया था, ऑन द सेम लाइन है, बस लेंथी है ये थोड़ा सा। तो हो सकता है इन दिस ईयर मे बी दिस क्वेश्चन आस्क्ड। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, तो इफ़ λ1 λ2 आर द आइगन वैल्यू ऑफ द इंटीग्रल इक्वेशन, ठीक है, एंड कॉरस्पॉन्डिंग टू दीज वैल्यूज ऑफ लैम्डा, आपकी जो इक्वेशन है या तो हैज़ आइदर नो सॉल्यूशन, उसका कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, डिपेंड अपॉन द राइट हैंड साइड। अगर आपकी राइट हैंड साइड इक्वल टू कोई वैल्यूज आ जाते हैं, ठीक है, इन दैट केस नो सॉल्यूशन का केस बनेगा, या फिर इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशंस आएंगे, C1 और C2 की वैल्यू सॉल्यूशन में आ जाएगी और आपको बहुत सारे सॉल्यूशंस मिल जाएंगे कॉरस्पॉन्डिंग टू आइगन फंक्शंस, ठीक है। तो दो पॉसिबिलिटी बनती हैं, वो डिपेंड करता है आपका f(x) क्या गिवन है, ठीक है। नाउ टू फाइंड द रिजॉल्वेंट कर्नल, रिजॉल्वेंट कर्नल का मतलब है यूनिक सॉल्यूशंस आई वांट टू फाइंड हियर। तो यूनिक सॉल्यूशन होने के लिए कंडीशन क्या थी? डी लैम्डा फॉर दिस इन होमोजीनियस इक्वेशन ऑफ सेकंड डिग्री शुड बी इक्वल टू नॉट इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो डी लैम्डा नॉट इक्वल टू जीरो, तो व्हाट इज द डी लैम्डा? डी लैम्डा हमने ये भी कैलकुलेट किया था, दिस वैल्यू इज नॉट इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब एक तो बच्चों ने मुझे कहा है कि क्रैमर रूल थोड़ा एक्सप्लेन करें, तो लेट अस टेक द क्रैमर रूल हियर। देखिए क्रैमर रूल के लिए हमने क्या करना है, माय इक्वेशन माय सिस्टम इज AC इज इक्वल टू F, तो जो A का डिटरमिनेंट है दैट इज माय डेल्टा, एंड A का डिटरमिनेंट जो था उसको हमने क्या कहा है, दैट इज माय डी लैम्डा। सो जो डिटरमिनेंट है दैट इज माय डेल्टा। अब आपके क्वेश्चन के डिटरमिनेंट के कितने कॉलम है?
देर आर टू कॉलम्स, है ना, तो वो कौन से हैं, तो दैट इज डी लैम्डा इज दिस वन, ठीक है, तो ये यहाँ लिखना है आपने। फिर लेना डेल्टा वन, डेल्टा वन क्या है, आपका जो सिस्टम है ए सी एफ, इसमें कॉलम मैट्रिक्स है सी सी वन एंड सी टू। टू फाइंड फर्स्ट वेरिएबल ऑफ माई सिस्टम ऑफ इक्वेशन, क्रैमर रूल कहता है कि डेल्टा वन इज गिवन बाय फर्स्ट कॉलम यू विल रिप्लेस बाय राइट हैंड साइड। अब आपकी राइट हैंड साइड कौन है, एफ है, एफ के कॉलम में कौन है, एफ वन एंड एफ टू, तो यू विल रिप्लेस योर फर्स्ट कॉलम बाय द राइट हैंड साइड। तो एफ वन एफ टू यहाँ रखिए, सेकेंड कॉलम इधर आप सेम करेंगे, सो यू विल रिप्लेस योर फर्स्ट कॉलम बाय राइट हैंड साइड, तो एफ वन एफ टू एंड दिस माइनस लैम्डा एंड वन माइनस लैम्डा बाय थ्री एस डेस। नाउ टू फाइंड सी टू आई नीड द डेल्टा टू, तो डेल्टा टू क्या होगा, इन योर डी लैम्डा यू विल रिप्लेस योर राइट हैंड साइड बाय द राइट हैंड साइड, सेकेंड कॉलम यू विल रिप्लेस योर सेकेंड कॉलम बाय द राइट हैंड साइड। अब ये टर्म एस डेस एंड राइट हैंड साइड क्या है आपकी, एफ वेक्टर के अंदर जो कॉलम है दैट इज एफ वन एंड एफ टू, तो दिस दीज आर द टू डिटरमिनेंट्स। तो टोटल आपको क्रैमर रूल में हाउ मैनी डिटरमिनेंट आपको एक्सपेंड करने है, यू नीड द डिटरमिनेंट दिस वन, ये नहीं है आपका यहाँ पर ना, ठीक है, इसको एक्सपेंड कीजिए एंड एक्सपेंड दिस। सो ऑन एक्सपेंडिंग दिस डिटरमिनेंट F1, 1 minus of lambda by 3, this minus and plus lambda F2. So this delta 1 is this one. And expanding this determinant, this value multiply by this one, minus sign ke saath this one. So I obtain F2, 1 minus lambda by 3, this minus, minus plus lambda F1 by 5. Now to find C1, C1 is given by this delta 1 by this delta. And C2 is equal to delta 2 by this delta. So delta 1 to ye expression hai aapka. So F1 1 minus lambda by 3 plus lambda F2. And what is the value of delta? Ye aap isko d lambda ye le. Theek hai? And C2 is equal to delta 2. Yani F2 1 minus lambda by 3. Lambda F1 by 5 and take this d lambda. ठीक है, एक और फॉर्म बन जाती है समटाइम, वो उस फॉर्म फॉर्मेट में भी पूछ लेते हैं क्वेश्चन, दैट्स वाई आई एम पुटिंग हेयर d lambda. अब C1 आपके पास है, C2 आपके पास है, तो आपके आपसे रिक्वायर्ड क्या था, सॉल्यूशन। तो इक्वेशन जो आपकी है, इनकी इक्वेशन नंबर दिस C2, ठीक है, दिस सेकेंड इक्वेशन, सॉरी, पुट द वैल्यूज़ इन इक्वेशन नंबर टू। तो यहाँ सी वन की जगह वैल्यू पुट कर दो, सी टू की जगह वैल्यू पुट कर दो, एफ वन एफ टू है, इन प्लेस ऑफ एफ वन यू विल राइट जीरो टू वन एफ टी डी टी, इन प्लेस ऑफ एफ टू यू विल राइट टी स्केयर एफ टी डी टी फिफ्थ बी से, ठीक है, तो इन नोटेशन को वहाँ यूज़ करेंगे। सो पुटिंग द वैल्यू ऑफ सी वन एंड सी टू इन इक्वेशन नंबर टू आई ऑब्टेन दिस वन, जी एस इज इक्वल टू एफ ऑफ एस प्लस लैमडा एस स्क्वायर, देर इज सी वन। सो हेयर आई एम टेकिंग द एलसीएम, थ्री माइनस लैमडा प्लस थ्री लैमडा एफ टू एंड दिस थ्री आई एम टेकिंग हेयर प्लस इन इक्वेशन टू है लैमडा सी टू, तो लैमडा इज दिस, सी टू इज दिस, तो थ्री माइनस लैमडा बाय थ्री हो जाएगा फाइव एलसीएम, तो फाइव एफ टू थ्री माइनस लैमडा प्लस थ्री लैमडा एफ वन बाई फिफ्टीन डी लैमडा, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इनको कंबाइन कर देना है दीज टू, एंड एज आई नो एफ वन इज नथिंग बट जीरो टू वन एफ ऑफ टी डी टी एंड योर एफ टू इज जीरो टू वन टी स्क्वायर एफ ऑफ टी, यानी इन प्लेस ऑफ एफ वन देर इज जीरो टू वन एफ टी डी टी, यानी यहाँ पे एफ टी डी टी है इंटीग्रेशन सिंबल है, हेयर टी स्क्वायर जीरो टू वन टी स्क्वायर एफ टी डी टी, यानी इंटीग्रेशन जीरो टू वन दोनों टर्म में, यानी कि आप इसको ऐसे लिख सकते हो एफ ऑफ एस इन प्लेस ऑफ दिस वन, तो यहाँ लैम्डा स्क्वायर है, इंटीग्रेशन किसके साथ है, टी के साथ है, तो आप एस स्क्वायर को अंदर भी ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम,
here is lambda, here is lambda. So lambda here, this F1, 0 to 1, is F1 ke saath kon aayega? ये मैं अंदर ले रही हूँ, ब्रैकेट यहीं रख रही हूँ, एफ वन की जगह जीरो टू वन एफ टी डी टी. आई एम टेकिंग दिस एफ टी डी टी आउटसाइड दिस ब्रैकेट. ठीक है, एक ही स्टेप में करेंगे. अब यहाँ पर तो एफ टी और डी टी आया, साथ में कौन मल्टीप्लाई है, थ्री माइनस ऑफ लैम्डा, तो टर्म बच जाएगी. यहाँ कौन आएगा, थ्री लैम्डा. एफ टू की जगह क्या आएगा, टी स्केयर एफ टी एंड डी टी. आई एम टेकिंग दिस टर्म आउटसाइड दिस इंटीग्रेशन हेयर. ठीक, ये एस केयर सिर्फ मल्टीप्लाई है आपका होल टर्म के साथ, तो थ्री लैमडा हेयर यू विल ऑब्टेन टी स्केयर. एंड लोअर टर्म में क्या है इसके डिवाइड में, इन दिस हेयर इज थ्री ऑफ टाइम ऑफ डी लैमडा. ठीक है, सिमिलरली कम हेयर देयर इज लैमडा फाइव एफ टू थ्री माइनस लैमडा. तो F2 की वैल्यू पुट करते हैं, 0 टू 1, हेयर इज 5, सो आई एम टेकिंग दिस 5, दिस डी लैम्डा इज कॉमन 5, 3 माइनस लैम्डा, ये टर्म तो आपकी है. F2 में आपने टी स्केयर एफ टी किया, तो हेयर रहा आपका टी स्केयर. आई एम टेकिंग फ्रॉम दिस ब्रैकेट आउटसाइड एफ टी एंड डी टी, ये मेरा कॉमन टर्म है जो मैं बाहर ले रही हूँ. ठीक है, ले सकते हैं. अच्छा, अब यहाँ देखो, ये फाइव थ्री माइनस लैम्डा एफ टू में टी स्केयर. सिमिलरली हेयर, हेयर आपको क्या मिल रहा है, प्लस थ्री लैम्डा, इंटीग्रेशन जीरो टू वन. तो जीरो टू वन मैंने यहाँ लगा दिया और एफ टी डी टी मैंने आउटसाइड लिया. अब ये जो टर्म है, ये वाले किससे डिवाइड है, फिफ्टीन डी लैम्डा. अब नेक्स्ट टर्म में हम क्या करेंगे, दिस लैम्डा आउटसाइड, जीरो टू वन आउटसाइड, एफ टी डी टी राइट हैंड राइट साइड में आउटसाइड कर लेंगे. हेयर इज 15 लैम्डा, हेयर इज 3 लैम्डा, तो यू विल टेक द एलसीएम ऑफ 15 लैम्डा एंड सिंप्लीफाई. सो आई कंबाइन द टर्म्स, सो हेयर आई ऑब्टेन लैम्डा आउटसाइड, दिस एंड दिस लैम्डा आउटसाइड, दिस इंटीग्रेशन एंड दिस इंटीग्रेशन आउटसाइड, 0 टू 1, हेयर कर्ली ब्रैकेट, देयर आई विल राइट दीज टू टर्म्स एंड एफ टी डी टी हेयर, एफ टी डी टी हेयर, तो आई रोट इट हेयर. अब यहाँ देखिए, दिस एस स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय दिस वन, ठीक है, तो यू विल ऑब्टेन फाइव टाइम इसका एलसीएम जाएगा, फाइव एस स्क्वायर थ्री माइनस लैम्डा एंड दिस फाइव, एक्चुअली यहाँ थ्री है ना, यहाँ फिफ्टीन है, तो मैं फिफ्टीन लिख रही हूँ यहाँ पर, तो थ्री फाइव जा जाएगा ना, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, दिस एस स्क्वायर मल्टीप्लाई दिस लैम्डा एस टेस एंड इट्स टी स्क्वायर, ये टर्म कंबाइन, तो आई गॉट दिस एक्सप्रेशन. नाउ कम टू हेयर, लैम्डा मैंने आउटसाइड ले लिया, जीरो इंटीग्रेशन यहाँ लिख दिया, एफ टी डी टी यहाँ हो गया. हेयर फाइव थ्री माइनस लैम्डा टी स्क्वायर प्लस थ्री लैम्डा, क्योंकि यहाँ तो ऑलरेडी फिफ्टीन डी लैम्डा है ना, तो दिस इज द एक्सप्रेशन. नाउ टू राइट द एक्सप्रेशन आर एस टी लैम्डा, ये मैंने आपको इक्वेशन नंबर एट लेक्चर बिगनिंग में आपको ये बताया था. देख दिस वन, फ्रीडम थ्योरम बेसिक जो है आपका, फर्स्ट बेसिक थ्योरम भी कहते हैं वैसे सभी रिजल्ट जो होते हैं, दैट इज फ्रीडम थ्योरम. तो यूनिकनेस के लिए, वन एंड ओनली वन सॉल्यूशंस के लिए कंडीशन क्या थी, दैट इज गिवन बाय इक्वेशन नंबर नाइन, मैंने वहाँ नाइन लिख दिया था इसे. एंड इक्वेशन वन थी ये वाली जो हमारा क्वेश्चन था, आई वॉन्ट टू फाइंड हेयर गामा एस टी, ठीक है, रिजोल्वेंट कर्नल मुझे फाइंड आउट करना है एंड दिस इज गिवन बाय डी एस टी लैम्डा बाय डी लैम्डा. समटाइम आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, गिव मी द आंसर ऑफ डी एस टी लैम्डा वेयर दिस हैज द यूजुअल नोटेशन. ठीक है, तो इन टुडे क्वेश्चन हम ये सभी पार्ट कर रहे हैं जो जो पॉसिबिलिटी है क्वेश्चंस में पूछने की फॉर द यूनिक सॉल्यूशन, वन एंड ओनली वन सॉल्यूशन के लिए. तो देखो यहाँ डी लैम्डा है, कंडीशन है डी लैम्डा नॉट इक्वल टू जीरो, तो हमारा भी डी लैम्डा नॉट इक्वल टू जीरो है. ठीक है ना, तो यहाँ साथ के साथ आपको लिखना भी है डी लैम्डा इज नॉट इक्वल टू जीरो. तो अब मुझे डी एस टी लैम्डा चाहिए एंड देन आई नीड द आर एस टी
लैम्डा, दोनों के आंसर एक ही एक्सप्रेशन से मिल जाएंगे। अब इसको कंपेयर करो, कुछ सिंप्लीफाई होता है तो कर दो, जैसे यहाँ एस स्क्वायर है, यहाँ है नहीं 3 माइनस लैम्डा। अगर आप चाहें तो कॉमन लेके कॉम्पैक्ट फॉर्म बना सकते हैं इसकी, अदरवाइज ऐसे भी रहने दे सकते हैं, इट्स योर चॉइस। ठीक है, देखो यहाँ 5 है 3 माइनस लैम्डा, 5 है 3 माइनस लैम्डा, यू कैन टेक दिस कॉमन, तो एस स्क्वायर प्लस टी स्क्वायर लिख देते हैं लोग। दिस इज जी एस इज इक्वल टू एफ ऑफ एस प्लस लैम्डा 0 to 1, आई एम टेकिंग 5 and 3 minus lambda common from star and this star expression. So here is s square plus t square and 3 lambda here, here is lambda. तो just यहाँ तो 3 lambda चाहें तो आप ले सकते हैं। If you take 3 lambda तो this is 5 s square t square, 3 5 15 ना, lambda outside हो गया तो plus 1 and divide by 15 and this is d of lambda and here is your f of t and dt. Now relate this with this expression. ठीक है, तो यहाँ इक्वेशन 9 को देखिए, ft dt इसका जो कॉफिशियंट ये एक्सप्रेशन है, ठीक है, इट इज my gamma st lambda. ठीक है, तो resolvent kernel is given by this expression 5 3 minus of lambda s square plus t square plus 3 lambda 5 s square t square plus 1 upon 15 and d lambda, and d lambda is not equal to 0. ठीक है, where अगर आपसे ये भी कहा जाता कि डी एस टी लैम्डा दो मुझे क्या आंसर है, तो ये जो ये वाली टर्म है ना, ये एक्सप्रेशन, दिस इज माय डी एस टी लैम्डा, तो 3 minus lambda एस स्क्वायर प्लस टी स्क्वायर प्लस 3 lambda 5 s square t square प्लस 1 by 50, ठीक है, एंड डी लैम्डा कितना था आपका, ये हमने इक्वेशन में किया था अभी, तो पुट द वैल्यू ऑफ डी लैम्डा हियर, डी लैम्डा था आपका ये वाला एक्सप्रेशन, ठीक है, तो ये वैल्यू यहाँ पुट कर दो हियर, तो रिजोल्वमेंट कर्नल इन प्रॉपर लैम्डा फॉर्म में क्या बनेगा, दिस इज 45 minus of 30 lambda माइनस 4 lambda square एंड डिवाइड बाय 45 अबो चला जाएगा, तो यहाँ लिख दो, तो 5 3 45 ये कंडीशन होगी, बट यहाँ कंडीशन क्या होगी, लोअर टर्म यानी डी लैम्डा नॉट इक्वल टू 0, दिस गिव्स यू दिस कंडीशन, तो फ्रॉम दिस डी लैम्डा नॉट इक्वल टू 0 यू ऑब्टेन दिस वन, कि फॉर द वैल्यू ऑफ लैम्डा अदर देन लैम्डा 1 and लैम्डा 2 योर यूनिक सॉल्यूशन इज गिवन बाय इक्वेशन नंबर दिस वन, यानी कि ये आपकी कहाँ तक 6 7 8, ठीक है, तो दिस इज रिक्वायर्ड यूनिक सॉल्यूशन फॉर योर गिवन प्रॉब्लम, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो 4 टाइप से आपके यूनिक सॉल्यूशंस के कंडीशंस पूछी जा सकते हैं, या तो आइगन वैल्यू पूछ लेंगे, या यूनिक सॉल्यूशन मांग लेंगे, या आपसे अगर एफ ऑफ एस गिवन होगा इन दैट केस यूनिक सॉल्यूशन थोड़ा इजीली निकल आता है, अगर नहीं गिवन तो फिर रिजोल्वेंट कर्नल और ये एफ टी फॉर्म में आएगा। ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। So on expanding this determinant f1 minus of lambda by 3, this minus and plus lambda f2, so this delta 1 is this one, and expanding this determinant, this value multiply by this one, minus sign ke saath this one, so I obtain f2 1 minus lambda by 3, this minus minus plus lambda f1 by 5. Now to find c1 is given by this delta 1 by this delta, and C2 is equal to delta 2 by this delta. So delta 1 to ye expression hai aapka. So F1 1 minus lambda by 3 plus lambda F2, and what is the value of delta? Ye aap isko d lambda hi le, theek hai? And C2 is equal to delta 2, yani F2 1 minus lambda by 3,
lambda f1 by 5 and take this d lambda. ठीक है, एक और फॉर्म बन जाती है समटाइम, वो उस फॉर्म फॉर्मेट में भी पूछ लेते हैं क्वेश्चन, दैट्स व्हाई आई एम पुटिंग हियर डी लैम्डा. अब सी वन आपके पास है, सी टू आपके पास है, तो आपके आपसे रिक्वायर्ड क्या था, सॉल्यूशन. तो इक्वेशन जो आपकी है यानी कि इक्वेशन नंबर दिस सी टू, ठीक है, दिस सेकेंड इक्वेशन, सॉरी, पुट द वैल्यूज इन इक्वेशन नंबर टू. तो यहाँ सी वन की जगह वैल्यू पुट कर दो, C2 की जगह वैल्यू पुट कर दो, F1 F2 है, इन प्लेस ऑफ F1 यू विल राइट 0 टू 1 एफ टी डी टी, इन प्लेस ऑफ F2 यू विल राइट टी स्केयर एफ टी डी टी फिफ्थ बी से. ठीक है, तो इन नोटेशन को वहाँ यूज़ करेंगे. सो पुटिंग द वैल्यू ऑफ C1 एंड C2 इन इक्वेशन नंबर टू आई ऑब्टेन दिस वन, जी एस इज इक्वल टू एफ ऑफ एस प्लस लैम्डा एस स्केयर, देयर इज C1. So here I am taking the LCM, 3 minus lambda plus 3 lambda F2, and this 3 I am taking here. Plus in equation 2 hai lambda C2. So lambda is this, C2 is this. So 3 minus lambda by 3 ho jayega, 5 LCM. So 5 F2, 3 minus lambda plus 3 lambda F1 by 15 D lambda. ठीक है, अब आपने क्या करना है, इनको कंबाइन कर देना दीज टू, एंड एज आई नो एफ वन इज नथिंग बट जीरो टू वन एफ ऑफ टी डी टी, एंड योर एफ टू इज जीरो टू वन टी स्क्वायर एफ ऑफ टी, यानी इन प्लेस ऑफ एफ वन देर इज जीरो टू वन एफ टी डी टी, यानी यहाँ पे एफ टी डी टी है इंटीग्रेशन सिंबल है, हेयर टी स्क्वायर जीरो टू वन, जीरो टू वन टी स्क्वायर एफ टी डी टी, यानी इंटीग्रेशन जीरो टू वन दोनों टर्म में, यानी कि आप इसको ऐसे लिख सकते हो एफ ऑफ एस इन प्लेस ऑफ दिस वन. तो यहाँ लैम्डा स्क्वायर है, इंटीग्रेशन किसके साथ है, टी के साथ है, तो आप एस स्क्वायर को अंदर भी ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम. हेयर इज लैम्डा, हेयर इज लैम्डा, सो लैम्डा हेयर दिस एफ वन जीरो टू वन, इस एफ वन के साथ कौन आएगा, ये मैं अंदर ले रही हूँ, ब्रैकेट यहीं रख रही हूँ, एफ वन की जगह जीरो टू वन एफ टी डी टी, आई एम टेकिंग दिस एफ टी डी टी आउटसाइड दिस ब्रैकेट. ठीक है, एक ही स्टेप में करेंगे. अब यहाँ पर तो एफ टी और डी टी आया, साथ में कौन मल्टीप्लाई है, थ्री माइनस ऑफ लैम्डा, तो ये टर्म बच जाएगी, यहाँ कौन आएगा, थ्री लैम्डा, एफ टू की जगह क्या आएगा, टी स्केयर एफ टी एंड डी टी, आई एम टेकिंग दिस टर्म आउटसाइड दिस इंटीग्रेशन हेयर. ठीक, ये एस स्क्वायर सिर्फ मल्टीप्लाई है आपका होल टर्म के साथ, तो थ्री लैम्डा हेयर यू विल ऑब्टेन टी स्क्वायर, एंड लोअर टर्म में क्या है इसके डिवाइड में, इन दिस हेयर इज थ्री ऑफ टाइम ऑफ डी लैम्डा. ठीक है, सिमिलरली कम हेयर देयर इज लैम्डा फाइव एफ टू थ्री माइनस लैम्डा, तो एफ टू की वैल्यू पुट करते हैं जीरो टू वन, हेयर इज फाइव, सो आई एम टेकिंग दिस फाइव, दिस डी लैम्डा इज कॉमन फाइव, थ्री माइनस लैम्डा, ये टर्म तो आपकी है, एफ टू में आपने टी स्क्वायर एफ टी किया, तो हेयर रहा आपका टी स्क्वायर, आई एम टेकिंग फ्रॉम दिस ब्रैकेट आउटसाइड एफ टी एंड डी टी, ये मेरा कॉमन टर्म है जो मैं बाहर ले रही हूँ. ठीक है, ले सकते हैं. अच्छा, अब यहाँ देखो, ये फाइव थ्री माइनस लैम्डा एफ टू में टी स्क्वायर, सिमिलरली हेयर, हेयर आपको क्या मिल रहा है, प्लस थ्री लैम्डा, इंटीग्रेशन जीरो टू वन, तो जीरो टू वन मैंने यहाँ लगा दिया और एफ टी डी टी मैंने आउटसाइड लिया. अब ये जो टर्म है ये वाले किससे डिवाइड है, फिफ्टीन डी लैम्डा. अब नेक्स्ट टर्म में हम क्या करेंगे, दिस लैम्डा आउटसाइड जीरो टू वन आउटसाइड एफ टी डी टी राइट एंड राइट साइड में आउटसाइड कर लेंगे, हेयर इज फिफ्टीन लैम्डा हेयर इज थ्री लैम्डा, तो यू विल टेक द एलसीएम ऑफ फिफ्टीन लैम्डा एंड सिंप्लीफाई. सो आई कंबाइन द टर्म्स, सो हेयर आई ऑब्टेन लैम्डा आउटसाइड दिस एंड दिस लैम्डा आउटसाइड दिस इंटीग्रेशन एंड दिस इंटीग्रेशन आउटसाइड जीरो टू वन, हेयर कर्ली ब्रैकेट, देयर आई विल राइट दीज टू टर्म्स एंड एफ टी डी टी हेयर एफ टी डी टी हेयर, तो आई रोट इट हेयर.
अब यहाँ देखिए दिस एस स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय दिस वन, ठीक है, तो यू विल ऑब्टेन 5 टाइम इसका एलसीएम जाएगा 5 एस स्क्वायर 3 माइनस लैम्डा एंड दिस 5 एक्चुअली यहाँ 3 है ना, यहाँ 15 है, तो मैं 15 लिख रही हूँ यहाँ पर, तो 3 5 जा जाएगा ना, तो 5 3 जा 15, दिस एस स्क्वायर मल्टीप्लाई दिस लैम्डा एस टेस एंड इट्स 30 स्क्वायर, ये टर्म कंबाइन, तो आई गॉट दिस एक्सप्रेशन. नाउ कम टू हेयर, लैम्डा मैंने आउटसाइड ले लिया, जीरो इंटीग्रेशन यहाँ लिख दिया, एफ टी डी टी यहाँ हो गया, हेयर 5 3 माइनस लैम्डा टी स्क्वायर प्लस 3 लैम्डा, क्योंकि यहाँ तो ऑलरेडी 15 लैम्डा डी लैम्डा है ना, सो दिस इज द एक्सप्रेशन. नाउ टू राइट द एक्सप्रेशन आर एस टी लैम्डा, ये मैंने आपको इक्वेशन नंबर 8 लेक्चर बिगिनिंग में आपको ये बताया था, देख दिस वन फ्रीडम थ्योरम बेसिक जो है आपका फर्स्ट बेसिक थ्योरम भी कहते हैं, वैसे सभी रिजल्ट जो होते हैं दैट इज फ्रीडम थ्योरम. तो यूनिकनेस के लिए वन एंड ओनली वन सॉल्यूशंस के लिए कंडीशन क्या थी, दैट इज गिवन बाय इक्वेशन नंबर 9, मैंने वहाँ 9 लिख दिया था इसे, एंड इक्वेशन 1 थी ये वाली जो हमारा क्वेश्चन था, आई वॉन्ट टू फाइंड हेयर गामा एस टी, ठीक है, रिजोल्वेंट कर्नल मुझे फाइंड आउट करना है, एंड दिस इज गिवन बाई डी एस टी लैम्डा बाई डी लैम्डा. समटाइम आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, गिव मी द आंसर ऑफ डी एस टी लैम्डा वेयर दिस हैज द यूजुअल नोटेशन, ठीक है. तो इन टूडे क्वेश्चन हम ये सभी पार्ट कर रहे हैं जो जो पॉसिबिलिटी है क्वेश्चन में पूछने की फॉर द यूनिक सोल्यूशन वन एंड ओनली वन सोल्यूशन के लिए. तो देखो यहाँ डी लैम्डा है, कंडीशन है डी लैम्डा नॉट इक्वल टू जीरो, तो हमारा भी डी लैम्डा नॉट इक्वल टू जीरो है, ठीक है ना, तो यहाँ साथ के साथ आपको लिखना भी है डी लैम्डा इज नॉट इक्वल टू जीरो. तो अब मुझे डी एस टी लैम्डा चाहिए एंड देन आई नीड द आर एस टी लैम्डा, दोनों के आंसर एक ही एक्सप्रेशन से मिल जाएंगे. अब इसको कंपेयर करो, कुछ सिंप्लीफाई होता है तो कर दो, जैसे यहाँ एस स्क्वायर है, यहाँ है नहीं 3 माइनस लैम्डा, अगर आप चाहें तो कॉमन लेके कॉम्पैक्ट फॉर्म बना सकते हैं इसकी, अदरवाइज ऐसे भी रहने दे सकते हैं, इट्स योर चॉइस, ठीक है. देखो यहाँ 5 है 3 माइनस लैम्डा, 5 है 3 माइनस लैम्डा, यू कैन टेक दिस कॉमन, तो एस स्क्वायर प्लस टी स्क्वायर लिख देते हैं लोग, दिस इज जी एस इज इक्वल टू एफ ऑफ एस प्लस लैम्डा 0 टू 1, आई एम टेकिंग 5 एंड 3 माइनस लैम्डा कॉमन फ्रॉम स्टार एंड दिस स्टार एक्सप्रेशन, सो हेयर इज एस स्क्वायर प्लस टी स्क्वायर एंड 3 लैम्डा हेयर, हेयर इज लैम्डा, तो जस्ट यहाँ तो 3 लैम्डा चाहें तो आप ले सकते हैं, इफ़ यू टेक 3 लैम्डा तो दिस इज 5 एस स्क्वायर टी स्क्वायर, 3 5 या 15 ना, लैम्डा आउटसाइड हो गया, तो प्लस 1 एंड डिवाइड बाय 15 एंड दिस इज डी ऑफ लैम्डा एंड हेयर इज योर एफ ऑफ टी एंड डी टी. नाउ रिलेट दिस विद दिस एक्सप्रेशन, ठीक है, तो यहाँ इक्वेशन 9 को देखिए, एफ टी डी टी, ये एफ टी डी टी इसका जो कॉफिशियंट ये एक्सप्रेशन है, ठीक है, इट इज माई गामा एस टी लैम्डा, ठीक है, तो रिजोल्वेंट कर्नल इज गिवन बाय दिस एक्सप्रेशन 5 3 माइनस ऑफ लैम्डा एस स्क्वायर प्लस टी स्क्वायर प्लस 3 लैम्डा 5 एस स्क्वायर टी स्क्वायर प्लस 1 अपॉन 15 एंड डी लैम्डा एंड डी लैम्डा इज नॉट इक्वल टू 0, ठीक है. वेयर अगर आपसे ये भी कहा जाता कि डी एस टी लैम्डा दो मुझे क्या आंसर है, तो ये जो ये वाली टर्म है ना, ये एक्सप्रेशन, दिस इज माई डी एस टी लैम्डा, तो 3 माइनस लैम्डा एस स्क्वायर प्लस टी स्क्वायर प्लस 3 लैम्डा 5 एस स्क्वायर टी स्क्वायर प्लस 1 बाय 50, सॉरी, ठीक है. एंड डी लैम्डा कितना था आपका, ये हमने इक्वेशन में किया था अभी, तो पुट द वैल्यू ऑफ डी लैम्डा हेयर, डी लैम्डा था आपका ये वाला एक्सप्रेशन, ठीक है, तो ये वैल्यू यहाँ पुट कर दो हेयर, तो रिजोल्वेंट कर्नल इन प्रॉपर लैम्डा फॉर्म में क्या बनेगा,
this is 45 minus of 30 lambda minus 4 lambda square and divide by 45. 45 above chala jayega. So yahan likh do. So 5 3 sa 45 ye condition hogi, but yahan condition kya hogi? Lower term, yani d lambda not equal to 0. This gives you this condition. So from this d lambda not equal to 0, you obtain this one. Okay, for the value of lambda other than lambda 1 and lambda 2, your unique solution is given by equation number this one. And ye aapki kahan tak 6, 7, 8. Okay, so this is the required unique solution for your given problem. This is most important question. तो फोर टाइप से आपके यूनिक सॉल्यूशंस के कंडीशंस पूछी जा सकते हैं. या तो आइगन वैल्यू पूछ लेंगे, या यूनिक सॉल्यूशन मांग लेंगे, या आपसे अगर एफ ऑफ एस गिवन होगा इन दैट केस यूनिक सॉल्यूशन थोड़ा इजीली निकल आता है. अगर नहीं गिवन तो फिर रिजॉल्वेंट कर्नल और ये एफ टी फॉर्म में आएगा. ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.